ओ ओ ले खत्म। एवरीबॉडी वेलकम यू अगेन। आज हम थोड़ा फ्लाई और करेंगे। मुझे लगता है आज फ्लाइंग थोड़ा अलग होगा क्योंकि ये एटमॉस्फेयर थोड़ा डिफाइंड है, ऑलरेडी डिफाइंड, आई मीन टोटली डिफाइंड। द एरिया इज सो बैडली, विच डायरेक्शन आई हैव टू गो। वो भाई कितने हैं वो लोग, इसको मारने हैं क्या? हाँ हाँ हाँ, ये भी एक है। तो सिंपल लग रहा है लेकिन ऐसा नहीं होगा शायद। ये किसी तरीके से टेस्ट फ्लाइट मुझे लगता है। एक्चुअली है क्या? मेरे को भी मार रहा है। रिप्लाई कर ले तो रिप्लाई रिप्लाई, मेरे पीछे है उन लोग। कहाँ से मार रहा है? इधर। ओ आई डोंट वांट टू क्रैश। हाँ, हो गया एक बार। इस तरफ है एक। लेकिन आई एम फीलिंग हैप्पी टू क्रैश ऑल दिस। ऑब्जेक्ट भी कंप्लीट हो गए। पिछले वीडियो में एक एरोप्लेन बचा था, मैंने सोचा हो गया ऑब्जेक्ट, बहुत खुश। लेकिन आज ऐसा नहीं चलेगा। थोड़ा नीचे का इन्वायरमेंट देखो, पूरा खत्म हो गया। ओ मेरे को मिसाइल भी आ गया, मिसाइल भी आ गया मेरे पास। हाँ, एक मिसाइल तो टेस्ट कर लेते हैं कैसे लग रहा है। ये पिछले जमाने का एयरक्राफ्ट है, दैट्स व्हाई इट डजंट हैव द लॉकडाउन सिस्टम, लॉक ऑन, सॉरी लॉकडाउन नहीं। फ्लाइट के साथ टक्कर लगा मुझे, फिर भी कुछ नहीं हुआ। दिस इज व्हाट द गेम इज। सब चला गया क्या? वो अभी उधर भी बच्चा है, बच्चा। वो मेरे ऊपर क्यों आ रहा है? I have to destroy। मैं ना अंदर घुस जाता। ओ ले खत्म खेल। क्रश करने का चक्कर में मैं ही घुस गया अंदर। तो फिर से आ गया वो लोग। मैं यहाँ ऑर्डर में लैंड कर देता हूँ। आजा, ले लैंड कर। लैंडेड सक्सेसफुल। लैंड करने के बाद फिर से आई हैव टू फ्लाई एंड डिस्ट्रॉय देम अगेन।
क्योंकि मैं यहाँ पर लैंड किया। ये तो कोई एयरपोर्ट नहीं है, फिर भी आई ट्राइड माई लेवल बेस्ट, लेकिन वो अभी क्रैश हो जाएगा। यहाँ पर देखो आग लग गया। ये क्या है? ओ, मारने का चक्कर में मैं दोबारा क्रैश। आ जा जा। मैं थोड़ा ऊपर जाता हूँ, ऊपर से आई दो। ये कौन मार रहा है? कोई तो नहीं है। ओ मेरा पीछे 3 एयरक्राफ्ट है। सी वजह आई एम थिंकिंग दैट नोबडी इज हियर, इसलिए उन लोगों ने मार रहा है मेरे को। फिर से मर गया, क्रश। मैं उधर नहीं जाऊंगा, इधर आ। कितना अच्छा इन्वायरमेंट है।